सरकारी नौकरियों की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संचित और आपका jvdjob.com के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। हम आपके लिए हर रोज नई जॉब रिलेटेड वीडियोस लेकर आते हैं जिसमें हम आपको आई हुई सभी नौकरियों की जानकारी देते हैं। तो आज हम आपके लेकर आए हैं असम राइफल्स में निकली हुई भर्ती के बारे में, पर उस भर्ती की ओर जाने के पहले हम देख लेंगे पिछले कंटेस्ट में हमने जो आपको क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर क्या है। तो हाउ मेनी मेंबर्स आर नॉमिनेटेड बाय प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया टू राज्यसभा, ये क्वेश्चन था और उसका जो करेक्ट आंसर था वो नन ऑफ दिस था। तो जो भी कंटेस्टेंट ने इस क्वेश्चन का आंसर राइट दिया है उनको हम कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं और बढ़ते हैं आज के जॉब की ओर। तो आज की जॉब है असम राइफल्स में निकली हुई भर्ती के बारे में, और इस पोस्ट को यदि आपको अप्लाई करना है तो आपको मिनिमम 10th पास होना अनिवार्य है और 12th पास तथा ITI पास उम्मीदवार भी इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन ऑल ओवर इंडिया है, तो यदि आप इस पोस्ट को अप्लाई करते हो और सिलेक्ट हो जाते हो तो आपकी पोस्टिंग भारत के किसी भी कोने में हो सकती है। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात हमने कर दी है, तो उसके पहले हम देख लेंगे पोस्ट के नाम क्या क्या है। तो हिंदी ट्रांसलेटर, रिलीजियस टीचर्स, बिल्डिंग्स एंड रोड, स्टाफ नर्स, पर्सनल असिस्टेंट, इलेक्ट्रिकल फिटर सिग्नल, लाइनमैन, रेडियो मैकेनिक, आर्मर इंजीनियर, आर्टिफिशियर, इलेक्ट्रिशियन, ऑपरेशन थिएटर, मेल, फिजियोथेरेपिस्ट, लेबोरेटरी असिस्टेंट, फार्मासिस्ट, एक्सरे असिस्टेंट, वेटरनरी फील्ड असिस्टेंट, कुक, वॉशरमैन, बार्बर इत्यादि के पद के लिए अधिसूचना प्रकाशित की है। तो दोस्तों, यदि आपको इस पोस्ट को अप्लाई करना है तो आपको रिटन एग्जामिनेशन देनी ज़रूरी है और उसके बाद बहुत से एग्जामिनेशंस होंगे जैसे फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, ट्रेड टेस्ट, स्किल टेस्ट, मेडिकल एग्जामिनेशन और उसके बाद मेरिट लिस्ट लगेगी। पे स्केल एज पर रूल है, यानी ऑर्गेनाइजेशन के नियमों के अनुसार आपको पे स्केल मिलेगी और ग्रेड पे भी एज पर रूल रखी गई है, तो ऑर्गेनाइजेशन के नियमों के अनुसार आपको ग्रेड पे मिलेगा। तो इस तरीके से आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। बहुत अच्छी वैकेंसी है, ऑल ओवर इंडिया की भर्ती है, तो यदि आप इस पोस्ट को अप्लाई करते हो तो आप भारत के किसी भी कोने में जॉब पा सकते हो या आपकी पोस्टिंग हो सकती है। और लास्ट डेट इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए है 28 दिसंबर 2017, तो आपके पास अच्छा खासा टाइम है इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए। तो आप पे डिपेंड करता है आप कितना जल्दी इस पोस्ट को अप्लाई करते हो और आपका एप्लीकेशन निश्चित करते हो। तो जैसे हमने कहा ऑल ओवर इंडिया की भर्ती है, तो आप किसी भी कोने से इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। ऑनलाइन तरीके से आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो और जो फॉर्म है उसको आप फिल कर अप्लाई कर सकते हो और आपका एप्लीकेशन निश्चित कर सकते हो। अप्लाइड कास्ट के बारे में जानकारी है, ट्रेड एंड कास्ट ऑफ एप्लीकेंट जो भी है वहाँ पर लिखना है, आपका जेंडर लिखना है, स्टेट आप जिस स्टेट से डोमिसाइल आपके पास है उसकी जानकारी आपकी स्टेट के लिए हो वो यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद ही वो आके बढ़ेगा। तो इस तरीके से आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगी और जैसे आप आई एग्री करोगे और आगे जाओगे आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। आप एक्नॉलेजमेंट पूरी प्रिंट फॉर्म कर सकते हो, यहाँ पर क्लिक कर जो पूरा प्रिंट हो जाएगा वो इस तरीके से होगा। तो दोस्तों, बहुत अच्छी वैकेंसी है और असम राइफल्स में भर्ती हो रही है। जो भी उम्मीदवार इस पोस्ट को अप्लाई करना चाहते हैं जल्द से जल्द आवेदन करें और आवेदन की जानकारी तो हमने आपको दी है। लास्ट डेट है इस पोस्ट को अप्लाई करने की है 20 दिसंबर 2017 और ये जो भर्ती है बहुत अच्छी वैकेंसी है। एज लिमिट के बारे में देखा जाए तो 18 से 25 साल के बीच के उम्मीदवार इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं और स्पेसिफिक पोस्ट के लिए जो पोस्ट की जो एज लिमिट है वो चेंज हो जाएगी, वो आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देख सकते हो PDF में, और वैसे जैसे आप उस पर क्लिक करोगे वो पूर्ण हो जाएगा और उसको आप देखकर अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों, आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करें और आपके दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो आई बटन जो होगा वहाँ पर हम एक पोल डालने वाले हैं कि आपको जो विनर जो घोषित होता है कॉन्टेस्ट का वो आपको वीडियो के अंदर ही चाहिए या फेसबुक पेज पे डिस्क्लोज किया जाए, तो उसके ऊपर आप आंसर दीजिएगा। उस पोल का उपयोग ज़रूर करें और कॉन्टेस्ट का क्वेश्चन है वो आपको शाम को पूछा जाएगा। सुबह के वीडियो में एक आपको क्वेश्चन आया होगा, तो उस पोल का उपयोग करें और आपके जो सुझाव हैं हमें भेजिएगा कि आपको फेसबुक के द्वारा
जो कंटेस्ट का विनर होता है उसका नाम देखना पसंद आएगा, या आपको वीडियो के अंदर ही जो विनर्स है उनके नाम डिस्क्लोज किए जाए। जो उसका आंसर होगा उसकी तरह हम हमारे वीडियो में इम्प्लीमेंटेशन करेंगे। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करें और आपके दोस्तों के साथ भी शेयर करें, और साथ ही साथ सब्सक्राइब भी करें। यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो आप कंटेस्ट में पार्टिसिपेट कर आपके जो कंटेस्ट है उसके आंसर देकर आप जीत भी सकते हो, और जो पोल हमने रखा है उसका भी आप उपयोग जरूर करिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे किसी और वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।